शुएब अहमद ऑफिशियल टीवी। क्यों चाँद में खोए हो, उलझे हो सितारों में, उलझे हो सितारों में। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, अगर आपको ये कलाम अच्छा लगे तो लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। इंशाअल्लाह ऐसे ही कलाम आपको आगे और सुनने को मिलेंगे। सितारों में आका को मेरे ढूंढो, कुरान के पारों में, कुरान के पारों में आका को मेरे ढूंढो, कुरान के पारों में, कुरान के पारों में। उनके ही पसीने की खुशबू है बहारों में, उनके ही पसीने की खुशबू है बहारों में, उनकी ही तजल्ली है इन चाँद सितारों में, उनकी ही तजल्ली है इन चाँद सितारों में। आका को मेरे ढूंढो, कुरान के पारों में। तुझको बता दे कि जन्नत किसे कहते हैं, तुझको बता दे कि जन्नत किसे कहते हैं। आ बैठ जरा मिलकर हम दर्द के मारों में, आ बैठ जरा मिलकर हम दर्द के मारों में। आका को मेरे ढूंढो, कुरान के पारों में। रिज़वा तेरी जन्नत को फुर्सत जो मिले देखूं, रिज़वा तेरी जन्नत को फुर्सत जो मिले देखूं, खोई है अभी नज़रें तैबा के नज़ारों में, खोई है अभी नज़रें तैबा के नज़ारों में। आका को मेरे ढूंढो, कुरान के पारों में। ऐ काश कबूतर हम बनकर ही रहे होते, ऐ काश कबूतर हम बनकर ही रहे होते, उस गुम
मीनारों में, उस गुंबद खज़रा के पुरकैफ़े मीनारों में, क्यों चाँद में खोए हो